बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों साड़ी ना अज की वीडियो ने ऐसी एक एलसीडी तैयार की है। इस एलसीडी की फॉल्ट हाई आवाज़ का तो ये तुहानू मैं हूँ चेक करना, तुहानू मैं दिखाना ये आवाज़ का मैं की किया। इसका आईसी खराब आई, आईसी खराब आई इसका इसका आईसी है भी है। वेखो फटाका वजे हुआ, लेकिन मेरा मकसद है दोस्तों बेलिया दसन का भाई जेडे दोस्त नवी एलसीडी तैयार करते हैं ना वो इन्हों का करंट तसली ना चेक करके इन्होंने फिर किया करें। मैं तुम करंट चेक कराने लगा। ये है मीटर तो मैं कहना करंट तुम देखो जी 16 वोल्ट करंट दे रही है। तो ये जो आईसी है इस फटाका नहीं मारना तो होर की करना। तो ये दोस्तों गुजारिश है जेडे बनाते हैं ना नवियाँ वो इन्हों 7812 ला दिता करें तो चलो ये भाई 4 दिन चल जाए। तो असी 78 मंगवाया है, लड़का साडा लगन गया है वो लैके आ जाता तो फिर 7812 लिखा बकाया से सैट कर लीए। तो इनू असी हूँ फिर कर लगे हैं। तो मैं कहा चल होर नहीं तो वीडियो भी बना लीए इसकी। तो दोस्तों ने वीडियो शेयर ही कर दे भी है। तो अगर दोस्तों साढ़े वीडियो चंगी लगे मैच ही आया खलाई ने तो साढ़े वीडियो जो लाइक ही कर दी है तो सारे चैनल सबसक्राइब कर दियो दोस्तों। आप दोस्तों का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।